किसी की शादी का आया दिन, सज गया घर और चमक उठा आंगन। ढोल बजे और नाचे सब यार, खुशी खुशी आया सारा परिवार। मोटू भी आया खुशी से वहाँ, पतलू के साथ हंसता मुस्कुराता जहाँ। अरे मोटू ने देखा जब खाने का ढेर, कहने लगा आज तो खाऊंगा बहुत देर। खाने की आई जब बारी, लग गई लंबी सी कतारें सारी। पुलाव, बिरयानी, कोरमा और नान देखकर खुश हो गया हर इंसान। मोटू ने लेट भरी भर भर के, खाने लगा वो हंस हंस करके। लेकिन अचानक क्या हुआ हाल, बिरयानी निकली थोड़ी सी थोड़ी खराब। एक बोला अरे ये क्या बात, दूसरा बोला खाना है खराब। कोई हंसा तो कोई हैरान, मेहमान रह गए सब परेशान। मोटू बोला ओ भाई सुनो, कुछ तो अच्छा खाना भी दो। पतलू हंसकर बोला यार, मोटू को चाहिए समोसों की भरमार। किस्त ने तुरंत मंगवाया नया खाना, ताजी बिरयानी और गरम गरम नान। मोटू ने खाकर जोर से कहा वाह, अब तो मजा ही आ गया। आखिर में सबने मिलकर खाया, हंस हंस कर शादी को सजाया। वाह वाह, मोटू बोला खुश हो गया यार, ताजा खाना सबसे प्यारा हर बार। किसा की शादी का आया दिन, सज गया घर घर चमक को आंगन। ढोल बजे और नाचे सब यार, खुशी खुशी आया सारा परिवार। खुशी खुशी आया सारा परिवार। खुशी खुशी आया सारा परिवार। Yeah, wow. मोटू और पतलू बैठे थे एक दिन, खाने के बारे में सोच रहे थे दोनों हर पल। मोटू बोला समोसे खाने हैं यार, पतलू बोला पैसे नहीं, यही है सारी परेशानी। तभी आया चिंगम बम इंस्पेक्टर बनकर, चश्मा चमकता मूछे तनी हुई। बोला डाकू आया है शहर के अंदर। मोटू बोला पहले समोसे फिर पकड़ो बंदर। चिंगम गुस्से से मूंछ घुमाता, पतलू को योजना समझाता। तुम दोनों जाओ बाजार के पास, मैं पकड़ूंगा डाकू, बस रखना ध्यान। मोटू बाजार पहुंचा तुरंत दौड़कर, समोसों की खुशबू आई हवा में मुड़कर। डाकू भी वहीं समोसे खा रहा था, चिंगम दूर से आहा चिल्ला रहा था। मोटू बोला ला पहले मुझे खाने दो, पतलू बोला पहले उसे पकड़ने दो। चिंगम फिसल गया समोसे के छिलके पर, जोर से गिर पड़ा बाजार के बीचों बीच। डाकू हंसा और भागने लगा, मोटू ने लेट फेंक कर मारी। समोसे जाकर लगे सीधे उसके सिर पर, डाकू वहीं बैठ गया सिर पकड़ कर। चिंगम उठा मूछे संभाली, बोला ये तो
फिर श्रेया खुद ही पाया। आखिर में तीनों बैठे एक साथ, समोसे खाते रहे दिन और रात। मोटू बोला यही है जीवन का काम, पहले खाना फिर पकड़ना हर इल्जाम। रात थी खामोश, हवा भी शांत, गली में फैला था डर का साया। चांद भी बादलों में छुपता जाता, जैसे कोई राज बताने से घबराता। मोटू ने धीरे से पतलू को जगाया, सुन किसी ने मेरा नाम बुलाया। पतलू बोला चुप रह जरा, ये आवाज आई किस तरफ भला। दूर से खटखट हुई, फिर सन्नाटा छा गया, जैसे दरवाजा खुद ही हिल गया। मिट्टी पर कदमों के निशान तो थे, लेकिन आगे जाकर अचानक गायब थे। तभी पेड़ के पीछे से हंसी सुनाई दी, ठंडी सी अजीब सी पहचानी सी लगी। दिल दोनों के जोर से धड़के, अंधेरे के साए और भी गहरे लगे। अचानक साया हटा तो एक चेहरा निकला, घसी आराम था वो मगर कुछ बदला बदला। आँखों में उसके चमक अनोखी थी, और आवाज भी कुछ टूटी टूटी थी। वो धीरे बोला, मैं हूँ या कोई और हूँ, जो तुम देख रहे हो क्या सच में मैं हूँ। ये सुनकर हवा तेज चलने लगी, गली की लाइट खुद बुझने लगी। दीवारों पर साए कपने लगे, कदमों की आवाजें गूंजने लगी। मोटू ने जमीन की तरफ देखा, 3 नहीं 4 साए थे वहां। पतलू ने कांपती आवाज में कहा, हमारे पीछे आखिर कौन खड़ा है। तभी एक फुसफुसाहट पास से आई, जो दिखता है वो होता नहीं, जो होता है वो दिखता नहीं। और अगले ही पल सारे साए एक में से घबर गई। हवा रुक गई, आवाजें थम गई, गली वैसी ही खाली रह गई। बस दूर कहीं से एक हल्की सी हंसी आई, और फिर हमेशा के लिए खामोशी छा गई। सुबह का समय था, धूप सुनहरी थी, मैदान में रौनक बहुत गहरी थी। बैट बॉल और विकेट सजे हुए थे, क्रिकेट के रंग खूब जमे हुए थे। मोटू बोला, मैं हूँ ओपनर आज, समोसे खाकर मारूंगा छक्कों की बारिश आज। पतलू हंसकर
बोला ध्यान रखना यार, पहली ही गेंद पर मत होना शर्मिंदा बार बार। बॉलिंग करने आया घसीदाराम तेज रफ्तार से, दौड़ता आया जैसे कोई सुपर स्टार हो। उसने पूरी ताकत से गेंद फेंकी, मोटू ने जोर से बैट घुमा कर दे मारी। गेंद गई ऊंची आसमां के पार, सब बोल उठे वाह क्या जबरदस्त शॉट यार। दर्शक तालियां बजाने लगे, मोटू खुशी से नाचाने लगे। पतलू बोला अब दौड़ भी लो, सिर्फ छक्के मार कर क्या करोगे जरा सोचो। मोटू हंसा दौड़ना मेरा काम नहीं, समोसा खाना ही मेरा असली नाम सही। फिर एक गेंद आई घूमती हुई, जमीन पर टकरा कर झूमती हुई। मोटू समझ ना पाया उसका खेल और हो गया तुरंत क्लीन बोल्ड उसी पल। सब जोर जोर से हंस पड़े, मैदान शोर से गूंज उठा। मोटू हंसते हुए बोला लगता है समोसा कम था खाया। मैच खत्म हुआ, सूरज ढलने लगा, खुशियों का मेला भी चलने लगा। जीत हार सब भूल गए, दोस्ती के गीत सब गाने लगे। सबने हंसते हुए हाथ मिलाए, दिल भी खुशियों से भर आए। उस दिन सबने ये बात जानी, दोस्ती ही सबसे बड़ी कहानी है। क्रिकेट का वो दिन यादगार बना, मोटू पतलू ने फिर सबका दिल जीत लिया।